अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, हेडक्वार्टर फाकत लाइव स्टॉक। आई एम योर होस्ट एंड टुडे विद अस मोहम्मद दानिश आज़ाद राजपूत। जी तो नाज़रीन, आज आपको बताने वाले हैं कि उत्थू की बीमारी का क्या इलाज है। अगर किसी को ये नहीं पता कि उत्थू की बीमारी होती क्या है तो ये जान लेते हैं। जी सर, बताएं कि उत्थू की बीमारी ये जानवर को लगती कैसे है, कौन सी फार्मर की ये मिस्टेक है जिस वजह से ये मामला पेश आ जाता है और इसका इलाज क्या है। जो तमाम जानवर है, तमाम जानवरों का एक ही इलाज होगा और वो सुन ले, और वो बहुत ज़रूरी है। अगर आपके साथ पेश आ गया तो उसी वक्त कर लीजिएगा, क्योंकि बाद में फिर काम ज़्यादा हो जाता है। जी सर, उत्थू की बीमारी क्या है? बेशक सोम भाई, देखें कि उत्थू, सबसे पहले कि उत्थू है क्या। उत्थू की बीमारी जब जानवर को लगती है, जानवर बार बार ऐसा ऐसा सिर्फ खांसता रहता है, इसकी आखिरी निशानी यही है। लेकिन ये पैदा कैसे होती है? अब ये फार्मर अपनी ही गलती की वजह से पैदा करते हैं कि जब फार्मर कोई भी जानवर को ऑयल वाली चीज़ या फिर कोई भी लिक्विड चीज़ जानवर को, ऑयल वगैरह आमतौर पर देते रहते हैं, कोई भी लिक्विड चीज़ जानवर को नाल के जरिए इस्तेमाल करवाते हैं, या फिर जानवर की ज़ुबान पकड़ लेते हैं, या फिर जानवर का चेहरा ज़्यादा ऊपर की तरफ उठा लेता है, जिसकी वजह से जानवर की सांस वाली नाली में कुछ जरे चले जाते हैं। जी बिल्कुल, जिस वजह से ये जानवर खांसता रहता है और वो जानवर ये उत्थू की बीमारी। जब भी मेडिसिन वगैरह देते हैं तो यहाँ से उसकी जुबान पकड़ लेते हैं, यहाँ फिर उसका मुंह ऊपर कोई करते रहते हैं कि ऊपर से डालें और डायरेक्ट नीचे जाए, जानवर मेडिसिन ज़ाया ना करें। ठीक तो अपनी जगह पर है, लेकिन मेडिसिन बचाते बचाते कुछ नया काम कर लेते हैं। जी सर, तो इसका इलाज क्या है ये आप बता दें। देखो भाई, जब भी कभी भी ऐसा मामला पेश है तो फौरी जानवर के देसी अंडे लें, तकरीबन 6 अंडे। वैसे सर जानवर क्या लगातार मतलब खांसता रहता है या फिर 1-2 मरतबा करेगा? नहीं, तकरीबन ऐसा कर लें 10-15 मिनट। जितनी मकदार में ज़्यादा खुराक जाएगी सांस की नाली में, इतनी ज़्यादा स्पीड होगी जानवर की खांसने की। अगर कुछ ज़रे होंगे 1-2 ज़रा थोड़ी मकदार में, तो जानवर की 1-2 बार खांसेगा, वो खुद बज़लात काम करेंगे, वो निकल जाएगा जानवर फ्रेश। अगर जानवर खांसता ही रहता है, बार बार फिर खांसता है, बार बार फिर खांसता है, तो उसका मतलब कि उसके ज़रात के ज़रे, जो खुराक के ज़रे वो सांस की नाली में अभी अटके हुए हैं, वो ज़्यादा चले गए हैं और मेडिसिन इस्तेमाल करवाना पड़ेगा, लाजमी मेडिसिन इस्तेमाल करानी पड़ेगी। ओके, आपने फौरी लेनी है, बैरूनी इस्तेमाल के लिए लेना है। देसी अंडे लेने, तकरीबन 5-6 अंडे लेने। उसे अच्छी तरह फेंटने के बाद जानवर के सीने के ऊपर उसकी लेप कर दें। जी, सुबह भी कर दे, शाम को, दिन में 2 बार कर दें। इंशाल्लाह इसी के साथ जानवर को खुराक निकलेगी। ओके, देसी अंडे लेने से फेंटना और सीने के ऊपर करना है, गर्दन से नीचे वाली जगह पर, दोनों जो आगे वाली टांगे होती है उसके ऊपर दरमियान। ओके, वहां पर मालिश वगैरह करते रहना, 2-3 बार कर देनी है दिन में। ओके, तो अगर कोई मसला पेश आ जाए तो ये ऐसा कर लेना, क्योंकि ज़्यादा खर्चा वगैरह तो है नहीं। जी सर, अगर इससे जानवर, आप पहली खुराक लगा रहे हैं, जानवर नहीं ठीक हो रहा, फिर एक लें तकरीबन लोग सिपस्तान 100 ग्राम की मजून टाइप होगा, लोग सिपस्तान, जो आमतौर पर पंसार की शॉप से मिलती है। पंसार की शॉप से आपको मिल जाएगी लोग सिपस्तान की एक डब्बी, 100 ग्राम की एक डब्बी लें, वो जानवर की ज़ुबान पे लगा दें, ताकि जानवर से चाट कर खुद ब खुद खा लें। जब जानवर से चाटेगा ना, खुद ब खुद वो ज़रात की जो सांस की नाली में ज़रात होंगे, वो ऑटोमेटिकली पूरी डिब्बी एक डब्बी एक बार ही अपने इस्तेमाल करो, ज़ुबान के ऊपर लगा दें। जी, 4 दिन रेगुलर इस्तेमाल करें ताकि वो अच्छी तरह से 4 डब्बियाँ इस्तेमाल करें। ओके, ये 2 हो गए, तीसरा इसके अलावा बस यही बेहतरीन। इससे बिल्कुल ठीक हो जाएगा, 4 दिन बेहतरीन जानवर ठीक हो जाएगा। ओके, अगर ना ठीक हो तो यही चीज़ें आपने वापस से करनी है, इंशाल्लाह ठीक हो जाएगा। ओके, तो यही कुछ बातें थी। पहले तो बात ये किया करें, जो भी मेडिसिन वगैरह देनी है वो अच्छे तरीके से दिया करें, जानवर को पेड़ा वगैरह कर ले, कुछ ऐसे ही कर लेंगे जानवर का कोई नुकसान ना आए। ओके, मेडिसिन डायरेक्ट देने से बेहतर है, इलाज से बेहतर है आप थोड़ा सा एहतियात कर लिया करें। ओके, अभी इस वीडियो को अभी शेयर करें अपने किसी ऐसे दोस्त के साथ जो कि जानवरों की फार्मिंग वगैरह करता रहता हो। ओके, और इसके अलावा चैनल को सब्सक्राइब कर लें, क्योंकि अच्छे कामों में मैंने सुना है कि देर वगैरह नहीं करनी चाहिए। ओके, इसके अलावा हमें दें इजाज़त और अल्लाह हाफिज़।